So hi everyone, and once again a very good evening to all of you. Welcome back once again to the channel. You must have seen the thumbnail and you must have an idea that what we are going to talk about today. Yes, we are going to talk about life of an RBI officer. This video is very very important for every aspirant of RBI Grade B 2024, because main aapko isme bataunga that what will be your life if you will be selected as an RBI officer. Now, if you are expecting that I am going to tell you that how much salary you will get, how much HRA you will get, how much briefcase allowance you will be getting, what type of house you will be getting, and in which society you will be getting your house, and how much petrol allowance you will be getting, how much leave travel concession you will be getting, then this video, guys, is absolutely not for you. Here I am not going to talk about perks and allowances of an RBI officer. Bilkul bhi baat nahi karunga. Rather, I will be talking about what you will be doing as an RBI officer. Aap kaam kya karoge RBI officer banne ke baad? Kaise kaise kaam karoge? Kahan kahan kaam karoge? I will be talking about those things. Because that is something, guys, which is very important. After this video, because I am assuming that you know yourself. And after this video, you will know the works at RBI. Then you will be able to understand that whether you are a right fit for preparing this examination or not, because aapko apne bare mein pata hai, right? After this video, you will know RBI, the functions and working of RBI. Then it will be easier for you to identify that whether you should continue your preparation or not. And I believe aap sabko apne bare mein to pata hoga, because abhi kuch time pehle hi maine aap logo ko ek cheez batai thi, knowing yourself is the beginning of all wisdom. Aristotle ki bahut famous line hai ye. Apne aap ko jab hum jante hain, wahin se wisdom ki shuruaat hoti hai. Yahan pe main aapko apna ek chota sa experience share karna chahunga before starting the video, ki I always aspire to be a politician. In my, you know, young age, in my 20s, I used to do election campaigning. I also participated in various policy formulation during the, you know, elections. 2019 ke general elections mein bhi I was, you know, I was a member of a party where I used to do, you know, formulation of policies. Mein main kaam karta tha. But very recently, during the 2020 Delhi Assembly elections, I realized that I cannot be a good politician. Why? Because I have a tendency, I have a characteristic, I have a trait that I want to keep everyone happy around me, which is not the case with the politician. Ek politician sabko khush nahi rakh sakta. So from there I realized, from there I knew myself that I cannot be a politician, and then I decided that I am not going to do anything to be a politician. So this is how you have to decide, you have to know yourself and pursue your life. Because ek hi zindagi mili hai yaar, apne aap ko hi nahi jaan paye to kya fayda hua, right? Wo ek gana hai na, safarnama, ki jise dhoonda zamane mein mujhi mein tha. So you need to identify yourself, you need to know yourself. Chalo, अब बात करते हैं हम लाइफ ऑफ एन आरबीआई ऑफिसर की. सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी टेल यू दैट देयर आर सेवन विंग्स ऑफ आरबीआई वेयर यू आर गोइंग टू वर्क. दीज आर द सेवन विंग्स ऑफ आरबीआई. ठीक है, ये है बैंकिंग, करेंसी, इनके बारे में डिटेल में बात करेंगे, इनके अंदर के डिपार्टमेंट्स की भी बात करेंगे. वी विल बी टॉकिंग अबाउट द डिपार्टमेंट्स एज वेल एंड द वर्क्स दैट दोज डिपार्टमेंट्स आर डूइंग. ट्रेनिंग और ह्यूमन रिसोर्सेस, डेवलपमेंट, फाइनेंशियल मार्केट, मॉनेटरी पॉलिसी एंड एडमिनिस्ट्रेटिव. अभी मैं आपको इनके बारे में कुछ नहीं बता रहा, अभी मैं सिर्फ हेडिंग बताऊंगा, एक एक करके हम सबकी बात करेंगे. ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स पिक अप द बैंकिंग विंग, द बैंकिंग ईगल ऑफ आरबीआई. एंड आई हैव मेड सम नोट्स फॉर यू, बिकॉज इतनी सारी चीजें याद रखना इज एंट पॉसिबल, और मैं यहां पर लिखना नहीं चाह रहा था. सो आई हैव मेड सम नोट्स फॉर यू गाइज. सो आई विल टेल यू व्हाट ऑल यू आर गोइंग टू डू व्हेन यू विल सिलेक्टेड एज एन आरबीआई ग्रेड बी ऑफिसर. सो पहला है बैंकिंग. ठीक है, सबसे पहला जो विंग है वो बैंकिंग है. अब बैंकिंग में कुछ इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट्स हैं. सबसे पहला डिपार्टमेंट है रेगुलेशन का. सबसे पहला डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ रेगुलेशन. सो इन डिपार्टमेंट ऑफ रेगुलेशंस, वी ऑल नो दैट देयर आर सर्टेन सेट ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशंस व्हिच हैव बीन मेड बाय आरबीआई, राइट? सो यू गाइज विल हैव टू इंप्लीमेंट दोज रूल्स एंड रेगुलेशन थ्रू द ऑफिस नोट्स. यू गाइज हैव टू यू नो सबमिट द रिपोर्ट टू द सीनियर्स की इस तरीके से रूल्स एंड रेगुलेशन इंप्लीमेंट हो रहे हैं. और अगर कोई नया रूल एंड रेगुलेशन बनाना है, कोई नया रूल बनाना है, कोई नया रेगुलेशन बनाना है, तो यू गाइज विल ऑल्सो बी अ पार्ट ऑफ दैट मशीनरी ऑफ फॉर्मुलेटिंग न्यू रूल्स और रेगुलेशन, राइट?
and this department of regulation regulates all the you know entities like banks, NBFC. ठीक है, तो ये जो regulated entities हैं इनके लिए rules and regulations हैं. So you will be a part of that department. ठीक है, if allotted obviously, कि आपको नए rules and regulations बनाने होंगे. सोचना होगा कि अच्छा हम ये rules बना सकते हैं जिससे कि ये regulated entity इतने better तरीके से काम कर पाए. ठीक है, दूसरा डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ सुपरविजन, जो कि वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट है आरबीआई का. सुपरविजन में व्हाट ऑल यू विल बी डूइंग, व्हाटएवर द आर द रेगुलेटेड एंटिटीज, ठीक है, वेदर दे आर फॉलोइंग द रूल्स एंड रेगुलेशंस व्हिच हैव बीन मेड बाय आरबीआई फॉर देम और नॉट. वो रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं. ठीक है, नाउ देयर आर टू टाइप्स ऑफ सुपरविजन हियर, ऑन साइट एंड ऑफ साइट. ऑन साइट और ऑफ साइट. ऑन साइट में व्हाट यू विल बी डूइंग, you will be going to the banks, theek hai, you yourself will be going to the banks and inspecting the books of the bank, theek hai, and dusra hai offside, where under which the banks will be sending you certain statements, annual financial statement, their balance sheet, and there you know sitting at the RBI office you will be inspecting those files, those statements, and then you will be submitting the reports to your seniors, and then seniors will ask the banks that why are you not properly following the rules or regulation, aur agar sahi se kar raha hai to koi baat nahi, right? And when you will be that senior, agar jab aap wo senior ban jaoge, then you will have the responsibility of asking the bank that bhai sahab aap kaam kyon nahi kar rahe ho, right? That was department of supervision. The next department is department of enforcement. Department of enforcement jo hai wo master ji ka danda hai, basically RBI ka wo danda hai. All the regulated entities which are being regulated by RBI, if there is any kind of violation by that any particular regulated entity, then the Department of Enforcement come into action and pose a certain penalties on that regulated entity जो कि rules and regulations की violation कर रहा है. आप लोगों ने सबने पढ़ा होगा, news में आता रहता है that RBI ने 1 crore का fine लगा दिया SBI पे, 2 crore का लगा दिया Axis Bank पे. So this is the work of enforcement department. You will be doing that. Aaj aap padh rahe ho, tomorrow you will be doing that, right? The next department under banking unit, under banking wing, is financial stability unit. This is again one of the most important department. Here you will have the role of maintaining the financial stability of the country. 2008 ka global financial crisis sabko yaad hoga, ya abhi COVID-19 ka crisis sabko yaad hoga. COVID-19 के क्राइसिस में इंडिया ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है. वी हैव परफॉर्म्ड वेरी वेल इन मैनेजिंग द COVID-19 क्राइसिस. यू नो हु वर बिहाइंड देम, दोज आरबीआई ग्रेड बी ऑफिसर्स और दोज आरबीआई ऑफिसर्स व्हिच वर वर्किंग इन द फाइनेंशियल स्टेबिलिटी यूनिट ऑफ बैंकिंग विंग. ऑलराइट, सो यू कैन रियलाइज हाउ मच इंपॉर्टेंट योर रोल विल बी. यू विल बी इंपैक्टिंग द लाइव्स ऑफ एंटायर नेशन. 140 करोड़ लोगों की जिंदगी आपके हाथ में होगी. यू विल बी इंपैक्टिंग द लाइव्स ऑफ दिस 140 करोड़ पीपल्स नेशन, राइट? इसके अलावा इन फाइनेंशियल स्टेबिलिटी यूनिट यू विल हैव टू रिसर्च, यू विल हैव टू अंडरस्टैंड दैट, यू विल हैव टू यू नो प्रोएक्टिवली वर्किंग कि भाई कोई फाइनेंशियल क्राइसिस आने वाला तो नहीं है, राइट? जैसे COVID-19 जब आया, सो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी यूनिट को ऑलरेडी पता था दैट देयर विल बी सम काइंड ऑफ फाइनेंशियल क्राइसिस कमिंग इन द फ्यूचर एंड वी नीड टू प्रिपेयर फॉर दैट. सेम गोज विद द 2008 ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस, राइट? Financial stability unit of RBI already knew that some kind of financial crisis is going to come. So उस समय जो housing sector था हमारे देश का वो बिल्कुल settled down था, जिसकी वजह से कोई ज़्यादा problem नहीं हुई. So right now you are listening all this. Tomorrow you will be doing it. ठीक है? Now next हम wing पे आते हैं. That was the banking wing. अगला wing है currency wing. Currency wing में again there are certain departments. Number one is department of currency management. So what all you will be doing, you know, we all have bank notes in our wallets. Tomorrow you will be doing the issuance of those notes. Today you have read that RBI withdraws the 2000 and bank rupee note, and tomorrow when you will be at RBI, you will be doing that. You will be the part of, if you will be the part of Department of Currency Management, you will have the, you know, aapka decision mein part hoga कि हमें विड्रॉ करना है या नहीं करना है. डिजाइनिंग ऑफ करेंसी, सप्लाई ऑफ करेंसी, करेंसी मार्केट में कितनी जानी चाहिए कितनी नहीं जानी चाहिए डिपेंडिंग अपॉन दी ऑनगोइंग इन्फ्लेशन. काउंटरफीट, आइडेंटिफाइंग द काउंटरफीट नोट्स. फर्जी मूवी देखी है आपने, फर्जी,
वेब मूवी नहीं वेब सीरीज शाहिद कपूर की, उसमें आपने देखा होगा कितना बड़ा एक जाल है काउंटरफीट नोट्स का. सो यू विल बी आइडेंटिफाइंग द काउंटरफीट नोट्स एंड यू विल बी यू नो टेकिंग वेरियस एक्शंस अगेंस्ट द डिफॉल्टर्स. देन ऑल्सो यू विल बी डूइंग द मॉनिटरिंग ऑफ करेंसी चेस्ट. अब करेंसी चेस्ट में कितना पैसा आना चाहिए, आया कितना, गया किसके पास, गया क्या नोट्स की सीरीज थी, एवरीथिंग विल बी डन बाय यू. एंड ऑफ कोर्स सिक्योरिटी, सिक्योरिटी फीचर्स पे भी काम करने का आप ही का काम होगा इफ यू विल बी द पार्ट ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ करेंसी मैनेजमेंट. द सेकंड डिपार्टमेंट ऑफ करेंसी विंग इज द पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम. यूपीआई, एनईएफटी, ये सब आपने सुना होगा, आरटीजीएस, दिस इज ऑल अ पार्ट ऑफ पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम. नाउ टुडे यू आर डूइंग यूपीआई, यू आर रीडिंग द न्यूज अबाउट यूपीआई लाइट, यूपीआई एंड एक्सवाईजेड नेशन इज पार्टनरिंग विद इंडिया टू इंप्लीमेंट यूपीआई और रुपे डेबिट कार्ड. टुमारो यू विल बी डूइंग ऑल दीज थिंग्स, टुमारो यू विल बी पार्ट ऑफ दिस पॉलिसी दैट वी नीड टू लॉन्च समथिंग रिगार्डिंग द पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम. सो यू विल हैव द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ फॉर्मुलेटिंग पॉलिसीज एंड ऑथराइजिंग ऑपरेटर्स इन पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम. पेटीएम आपके पास खुद आएगा चल के कि साहब मेरे को दे दो, पेटीएम जैसी कोई कंपनी. पेटीएम को किसने दी ऑथराइजेशन? आरबीआई ने दी. एंड उसके पीछे कौन था? आरबीआई ऑफिसर थे. ऑलराइट, रेगुलेटिंग द पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम. रेगुलेशन का मतलब ये है, जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई चार्जेस वगैरह होते हैं किसी भी प्लेटफॉर्म के, किसी भी जैसे गूगल पे का कोई चार्ज, गूगल पे आपसे कोई चार्ज ले रहा है, राइट? सो इफ गूगल पे इज चार्जिंग एनी पर्टिकुलर एक्स वाई जेड चार्ज, फॉर एग्जाम्पल फॉर मोबाइल रिचार्ज, दे हैव नाउ स्टार्टेड टू चार्ज अ वेरी मिनिमल अमाउंट, राइट? सो दैट अमाउंट इज रेगुलेटेड, वो अमाउंट कितना होना चाहिए, हाउ मच दैट अमाउंट शुड बी, दैट इज द वर्क ऑफ पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम डिपार्टमेंट, राइट? एंड ऑल्सो इंटीग्रेटिंग द पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम, लाइक फॉर एग्जाम्पल थ्रू वन ऐप वी कैन पे टू एनी ऐप, राइट? इफ यू आर यूजिंग गूगल पे यू कैन ट्रांसफर द मनी टू फोन पे एज वेल, पेटीएम और व्हाटएवर ऐप यू आर यूजिंग, ठीक है? इसके बाद नेक्स्ट डिपार्टमेंट है इन द करेंसी डिपार्टमेंट इज द फॉरेक्स डिपार्टमेंट, राइट? फॉरेक्स डिपार्टमेंट का काम होता है अप्रूवल्स फॉर फॉरेन एक्सचेंजेस, कितना पैसा फॉरेन से आएगा, कितना पैसा भारत से बाहर जाएगा, यू विल हैव द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ डूइंग दैट, ठीक है? एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, जिसके ऊपर अभी बहुत काम चल रहा है, फिनटेक डिपार्टमेंट. फिनटेक डिपार्टमेंट इज ऑल्सो द पार्ट ऑफ करेंसी विंग. फिनटेक डिपार्टमेंट का काम क्या होगा, जितनी भी नई फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी आ रही है उसके ऊपर काम करना, टू डू द रिसर्च अबाउट ऑल द फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी दैट इज कमिंग अप, राइट? यू नो टू अंडरस्टैंड द इनिशिएटिव्स इन द एरिया ऑफ फिनटेक विच आर बीइंग इंप्लीमेंटेड बाय एनी अदर कंट्री, एनी प्राइवेट कंपनी, एंड ट्राई टू इंप्लीमेंट ऑल दोज थिंग्स इन द कंट्री, ठीक है जी? फिनटेक के बारे में भी ज्यादा डिटेल में आरबीआई की वेबसाइट पे नहीं है. तीसरा विंग है हमारा मॉनेटरी पॉलिसी विंग. आप सबने मॉनेटरी पॉलिसी की कमिटी की रिपोर्ट तो पढ़ी होगी. टुमारो व्हेन यू विल बी एन आरबीआई ऑफिसर, यू विल बी डिजाइनिंग, यू विल बी अ पार्ट ऑफ डिजाइनिंग द मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी. बिकॉज इफ यू आर अ पार्ट ऑफ मॉनेटरी पॉलिसी डिपार्टमेंट देन यू विल हैव द रोल ऑफ मैनेजिंग द मनी सप्लाई इन द कंट्री एंड determining the level of inflation and maintaining the economic growth of the nation. ये सिर्फ बातें हैं, लेकिन कल ये आज ये आपके लिए सिर्फ बातें हैं, कल ये आपके लिए काम होगा, right? So if you'll be a part of monetary policy department, you will be involved with the monetary policy committee directly. You will be doing research regarding formulation of monetary policy committee. You will be simplifying the statistics which are available at the monetary policy department and present them to the monetary policy committee for formulation of the monetary policy, and thereby directly impacting the lives of this very big nation of 140 crores, theek hai? And of course you will also have the responsibility of checking whether the monetary policy transmission is being done or not, because designing monetary policy is not enough, you need to identify that. You need to check whether the monetary policy transmission has been done or not. Okay. Next department within monetary policy wing is the DEPR department, jiska exam bhi hota hai, aap sabko pata hoga, DEPR aur DSIM ka paper hota. These are the two departments within monetary policy wing. So if you will be posted in the DEPR
wing, DPR, Department of Monetary Policy wing, then you will be involved in doing economic research for creating policies by RBI. ठीक है, आपका काम होगा economic research करना, आपका काम होगा figure out करना कि to figure out what all macroeconomic challenges could be there in the future and how we'll be able to tackle those challenges. For example, the very recent inflation that we face, in fact aaj bhi chal raha hai. So the department of DEPR, the department of economic and policy research, usne pehle se identify kar liya hoga ki that inflation is going to come because of obvious COVID-19 crisis. Inflation is definitely going to come, so let's start working on the solution to this upcoming inflation, right? Aaj to aapko ye padhna pad raha hai ki inflation kya hota hai, kaise aaya, kyun aaya. Tomorrow you will be a part of controlling the inflation, right? Isn't it very excited? DSIM, the next department is DSIM. DSIM ka kaam hota hai pura jo statistics aata hai RBI ke paas usko manage karna. The overall work profile of DSIM officers is to manage the statistics which are available at RBI with RBI and try to organize that stats and coming out with a conclusion using that stats. Aisa nahi hai ki stats ko padhna hai ki well stats ko manage karna hai. You need to come out with a conclusion as well. For example, ki agar maan lo unemployment ka data hai RBI ke paas, theek hai, then you have to come to a conclusion also that whether the unemployment is at the optimum level ya bahut zyada hai ya bahut kam hai. All right. And last but not the least, international department within the Monetary Policy Committee wing, that is, it has the work of economic cooperation and financial diplomacy, right? Jaise aap sabne dekha hoga that governors ki meeting hoti hai ya yahan ke officers dusre desh mein jaate hain, or RBI officers go to visit other nations central bank to identify that what all good initiatives those countries are taking, and वाइस वर्सा ऑल्सो दूसरे देशों के लोग यहां पे भी आते हैं टू चेक एंड आइडेंटिफाई दैट व्हाट ऑल गुड इनिशिएटिव्स आरबीआई हैज बीन टेकिंग सो दैट दे कैन ऑल्सो इंप्लीमेंट दोज इनिशिएटिव इन द रिस्पेक्टिव कंट्रीज. फॉर एग्जांपल, रुपे डेबिट कार्ड के लिए अभी हमने यूएई के साथ टाई अप किया था, राइट, दैट वी विल बी हेल्पिंग यूएई इन डिजाइनिंग देयर ओन डेबिट कार्ड लाइक वी हैव रुपे डेबिट कार्ड. ऑलराइट, सो यू विल बी अ पार्ट ऑफ दिस सिस्टम. ठीक है, नेक्स्ट विंग पे आते हैं अब हम, which is again a very important wing, that is financial market. Now here again there are three major departments within financial market. Number one, Department of External Investment and Operations. Department of External Investment and Operation, ye iska naam hai. Iska kaam hota hai foreign exchange ko manage karna. Iska kaam hota hai ki manage karna ki whatever be the external transactions of the government of India. For example, if the government of India wants to take a loan from World Bank, then how much loan has to be taken, for what purpose the loan will go, wo to chalo government bata degi RBI ko, kaise aayega, kahan jayega, kiske paas jayega, everything is being done by Department of External Investment and Operations. Now today you are reading those news, no, that an MOU has been signed between ADB and government of India for XYZ purpose. Tomorrow you will be doing the same, isn't it? Again, let me ask you, isn't it exciting? तो अब आपको क्या ज्यादा एक्साइट कर रहा है, ये सारा काम या फिर इसके पीछे की सैलरी? सैलरी कभी भी मोटिवेशन होना ही नहीं चाहिए. देखो कितने इंटरेस्टिंग चीजें हैं ये, राइट. इसके अलावा द नेक्स्ट डिपार्टमेंट विद इन फॉर फाइनेंशियल मार्केट विंग इज फाइनेंशियल मार्केट ऑपरेशंस डिपार्टमेंट. इससे पहले मैं फाइनेंशियल मार्केट रेगुलेशन डिपार्टमेंट के बारे में बताऊंगा, वेयर यू विल हैव द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ फॉर्मुलेटिंग द रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉर फाइनेंशियल मार्केट्स, विच इंक्लूड्स गवर्नमेंट सिक्योरिटीज मार्केट, which includes money market, which includes forex market, which includes commodities market. So aaj aap ye sab padh rahe ho, sirf kal aap iska part hoge. And yes, is department ka ye kaam bhi hota hai that whether the rules are properly followed or not. The third department within this wing is financial market operations department, jiska kaam hota hai keval operations ka, ki what should be the nominal effective exchange rate, what is current nominal effective exchange rate, and what it should be tomorrow and what it should be in the future. Similarly, real effective exchange rate, aaj kitna hai, kal kitna tha, aur parso kitna hona chahiye, what was it, what is it today, and what it should be in the future. Everything you guys will have to research and then coming to a conclusion ki acha aisa aisa hona chahiye.
ऑलराइट। अगला, अगली विंग पे आते हैं, ट्रेनिंग विंग, जो कि बहुत छोटी विंग है। ट्रेनिंग विंग में आपको समझ में आ गया होगा दैट इफ यू विल बी अ पार्ट ऑफ द ट्रेनिंग विंग देन यू विल बी डूइंग द ट्रेनिंग ऑफ द न्यू रिक्रूट्स एज वेल एज द यू नो ओल्ड ऑफिसर्स एज वेल। ठीक है, जो पुराने ऑफिसर्स है जो ऑलरेडी रिक्रूटेड है उनकी भी ट्रेनिंग चलती रहती है, और जो नए रिक्रूट्स आते हैं उनकी भी ट्रेनिंग ऑफ कोर्स करानी होती है। अंडर दिस यू विल हैव टू रिस्पॉन्सिबिलिटीज अंडर इफ यू आर वर्किंग अंडर दिस विंग। नंबर वन इज दैट यू विल हैव टू मेंटेन वेरियस इंस्टीट्यूट्स ऑफ आरबीआई, लाइक वी हैव आरबीआई स्टाफ कॉलेज इन चेन्नई, वी हैव एग्रीकल्चर बैंकिंग कॉलेज इन पुणे, वी हैव इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट एंड रिसर्च इन बैंकिंग यूनिट बैंकिंग टेक्नोलॉजी। सो ये कुछ इंस्टीट्यूट्स है आरबीआई के और इन फ्यूचर आ भी रहे हैं, इन सबको मेंटेन करना। एंड ऑब्वियसली वॉट शुड बी द करिकुलम ऑफ ट्रेनिंग, आज वो क्या है और उसमें क्या चेंजेस आने चाहिए, वो सारा काम देखना कि दैट वॉट शुड बी द ट्रेनिंग करिकुलम फॉर द ट्रेनिंग विच विल बी गिवन टू द न्यू रिक्रूट्स और द ऑलरेडी रिक्रूटेड ऑफिसर्स। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं डेवलपमेंट विंग पे। डेवलपमेंट विंग पे आते हैं हम, द सिक्स्थ ईगल, द सिक्स्थ विंग ऑफ आरबीआई। तो इसमें दो मेजर डिपार्टमेंट्स हैं जिसके बारे में आपने सुना ही है बहुत ज्यादा। पहला है फाइनेंशियल डेवलपमेंट एंड इंक्लूजन। हियर यू विल हैव द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ चेकिंग फॉर्मुलेटिंग द पॉलिसीज फॉर इफेक्टिव फाइनेंशियल इंक्लूजन। वी ऑल नो दैट आरबीआई हैज बीन वर्किंग अ लॉट फॉर फाइनेंशियल इंक्लूजन। लीड बैंक स्कीम है, पीएम जनधन योजना है, इन सबके लिए आरबीआई ने बहुत काम किया है। सो यू विल हैव द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ यू नो स्प्रेडिंग द फाइनेंशियल अवेयरनेस, द फाइनेंशियल इंक्लूजन अक्रॉस द कंट्री। अदर देन दिस पीएसएल, पीएसएल प्रॉपरली काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, वेदर बैंक्स आर गिविंग, वेदर बैंक्स आर फुलफिलिंग द टारगेट्स ऑफ पीएसएल और नॉट। एमएसएमईज, क्या हम एमएसएमईज को प्रॉपर फंड दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं, व्हाट ऑल आर द चैलेंजेस बीइंग फेस्ड बाय द एमएसएमईज एंड हाउ वी कैन ओवरकम दोस चैलेंजेस टू यू नो इंक्रीज द इनकम ऑफ एमएसएमईज, बिकॉज दीस डेज द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज फोकसिंग मच ऑन एमएसएमईज। तो एमएसएमईज को कैसे इफेक्टिव बनाना है, दैट विल ऑल्सो बी डन बाय यू। एंड द नेक्स्ट डिपार्टमेंट अंडर दिस इज कंज्यूमर एजुकेशन एंड प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट। आरबीआई मतलब पैसा, ये इस तरीके के कैंपेन, आरबीआई मतलब पैसा नहीं, सॉरी ये थोड़ा गलत बोल दिया मैंने, ऐसा कुछ कैंपेन है, आई एम फॉरगेटिंग। अमिताभ बच्चन सर आते हैं आपकी एड में, आपने देखा होगा आरबीआई के लिए वो एड करते हैं। सो ये किसने डिसाइड किया कि अमिताभ बच्चन साहब जो है वो एड करेंगे? हु हैज डिसाइडेड दैट अमिताभ बच्चन विल डू द एडवर्टीजमेंट फॉर स्प्रेडिंग द फाइनेंशियल अवेयरनेस? द पीपल वर्किंग एट आरबीआई। टुमारो यू विल बी देयर, यू विल बी डिसाइडिंग कि ठीक है जी अमिताभ बच्चन साहब को हटा के लेट्स टेक विराट कोहली और सचिन तेंदुलकर और शाहरुख खान। ठीक है, तो ये आपका काम होगा। इसके अलावा स्प्रेडिंग मोर फाइनेंशियल अवेयरनेस, यू नो डूइंग द कैंपेन, अरेंजिंग द कैंपेन फॉर स्प्रेडिंग फाइनेंशियल अवेयरनेस अक्रॉस द कंट्री। ठीक है, ओम्बड्समैन, ऑफकोर्स ओम्बड्समैन स्कीम, अगर हम बैंक हमारी बात नहीं सुन रहा है तो कौन सुनेगा? आरबीआई सुनेगा। एंड आरबीआई में कौन सुनेगा? आप सुनोगे, राइट? इफ बैंक इज नॉट रजिस्टरिंग आवर कंप्लेन, इफ बैंक इज नॉट यू नो गिविंग रिस्पॉन्सेज टू आर कंप्लेन, हु विल लिसन टू अस? आरबीआई। एंड आरबीआई हु विल बी लिसनिंग टू अस? यू एज एन आरबीआई ऑफिसर। ऑलराइट, एंड लास्ट आगे चलते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट पे, आखिरी विंग है ये। इन एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट देर आर अगेन वेरियस, इन एडमिनिस्ट्रेटिव विंग देर आर वेरियस डिपार्टमेंट्स। नंबर वन इज डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिकेशन, दैट आरबीआई वेबसाइट दैट यू आर स्टडिंग टुडे, दैट आरबीआई वेबसाइट फ्रॉम वेयर आई हैव एक्सट्रैक्टेड ऑल दिस इन्फॉर्मेशन इज बीइंग मेंटेन्ड बाय डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिकेशन। कलाप करोगे, आज कोई और कर रहा है, राइट? आरबीआई वेबसाइट हो गया, जो पीआर, जो भी पीआर कैंपेन्स हैं आरबीआई के वो हो गए, न्यूज रिलीज बाय आरबीआई, कॉन्फ्रेंसेज ऑफ आरबीआई, स्पीचेज ऑफ आरबीआई गवर्नर्स एंड डेप्यूटी गवर्नर्स, राइट? ये सब काम होगा। इसके अलावा देर आर अदर डिपार्टमेंट्स विद इन दिस विंग, लीगल डिपार्टमेंट वेयर यू विल बी लुकिंग आफ्टर ऑल द लीगल थिंग्स ऑफ आरबीआई, राजभाषा डिपार्टमेंट, द ट्रांसलेशन डिपार्टमेंट, एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट कॉर्पोरेट स्ट्रैटेजी एंड बजट डिपार्टमेंट। अब ये क्या है जी, कॉर्पोरेट स्ट्रैटेजी एंड बजट डिपार्टमेंट का काम होता है एलोकेटिंग द बजट टू डिफरेंट विंग्स ऑफ आरबीआई। ठीक है, तो आपके घर में जैसे आपकी मम्मी सारा एक्सपेंडिचर मैनेज करती है, योर मॉम इज मैनेजिंग, हैज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ मैनेजिंग द एक्सपेंडिचर,
Similarly, this department is the mom of RBI. It gives files to the various banks. कि भाई इतना पैसा मिलेगा, इसमें मैनेज करो जाके. ओके, जैसे अभी भारत सरकार ने 87,000 करोड़ का डिविडेंड लिया है आरबीआई से. तो किसने बोला कि 87,000 करोड़ दिए जाएंगे? Who decided that 87,000 करोड़ will be given to government of India in the form of dividend? This department, no, this department. And tomorrow you will be, if you will be the part of this department, you will be doing that. ठीक है? All right, guys. So that's it, which I wanted to discuss today. आज कोई पैसे की बात नहीं हुई है, किसी भी तरीके की बात नहीं हुई है कि हमें ये चाहिए या वो चाहिए. आज काम की बात हुई है कि आप काम क्या करोगे जाके. And I hope you guys are now more excited to prepare for this premier examination, for this premier organization, right? And अगर आपको लगता है that आप इन कामों के लिए नहीं बने हो, तो आज की डेट में अपनी प्रिपरेशन छोड़ दो. If you think that you are not a right fit for this, these kind of works, then please leave the preparation today. Otherwise, if you know, if you understood that I will enjoy all these works that I have just explained you, then please, please and please, jitna ho sake utna zor lagao aur tayari karo. All right. So I will see you in some other video. Till then, keep studying and keep studying hard. Goodbye. Take care and God bless.